जो पल बिताता वक्त में वो मांग लाता ला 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 दिल का कहा हजरात, आपको इस व्लॉग में बताया जाता है कि जब हमने वापसी का इरादा किया तो यहाँ पे बारिश और साथ में मोती जैसे ओले पड़ने शुरू हो गए हैं। लेकिन ये नौजवान हजरात बिल्कुल बेफिक्र हजरात। आखिर इनका हाल वाल पूछने वाला कोई है जो इनको जानता हो? इन जंगलात में हमें बताया गया मैं हूँ और मेरे साथ भी मैं हूँ। आपको मैं आगे लेके चलता हूँ बहुत ही खौफनाक बुखारों के अंदर और जंगलों के अंदर और ऐसी जगह जहाँ पे आपने कभी वो शेर नहीं देखे होंगे, लेकिन मैं आपको दिखाऊंगा शेर दिखाऊंगा, शेरनियाँ दिखाऊंगा, गीदड़ दिखाऊंगा। और आपने साथ देखा एक बिगा बिल्ला भी मेरे साथ है और ये बहुत ही ज़्यादा शरारतें कर रहा है। इससे पहले कि मैं खुद भी भटक जाऊं या रास्ते से स्लिप हो जाऊं, इसलिए मुझे इजाज़त दें इस व्लॉग तक। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद, इंतज़ार कीजिएगा प्लीज।
आपको मुझे बर्दाश्त करना पड़ेगा, क्योंकि मैं लाया हूं आपके सामने बहुत ही खूबसूरत रास्ता, बहुत ही खूबसूरत पहाड़, बहुत ही खूबसूरत नदियां, बहुत ही खूबसूरत वादियां, बहुत ही खूबसूरत जंगलात।
नहीं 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 भाई, मैं टूर गाइड हूँ, पूरा 1.25 घंटा लगेगा। डन हो गया भाई ने जिस तरह ब्लॉगिंग बना रहे हैं, पता लग गया। चलते जाएं प्लीज, चलते जाएं प्लीज, कोई मसला नहीं। आ गया। पानी बोतल उन्होंने बैग पूरा डाला होता है। चले चले चले, वो नीचे है, वो नीचे है। उस मुबारक थोड़ी सी जगह देना प्लीज, थैंक यू सो मच। ध्यान से ध्यान ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से